व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। तो आज हम खेलेंगे माइनक्राफ्ट। आज हम माइनक्राफ्ट में अपने कंप्यूटर का दोस्त बनाएंगे। एक मिसिंग है भाई, दो दोस्त तो हैं लेकिन एक मिसिंग है। उस दोस्त को हम यहाँ बनाएंगे गाइस। सबसे पहले ब्लॉक्स लेना है उस दोस्त के लिए। ये 2 ब्लॉक्स चाहिए। वो दोस्त किधर रहेगा, लेकिन इधर है यहाँ गाइस। वो दोस्त भी बड़े अच्छे हैं। उफ अल्लाह, ये तो नहीं था। दो 3 4 5 और गए। ये पता नहीं क्या इतना टाइम लग गया था इतनी अच्छी चीज़ों में। तो अरे है पीसी तो बड़ा ओपी लग रहा है। इसको ऐसे ऐसे ऐसे, अब इसको यहाँ से ऐसे और इसको यार ये गाइस मुझे पीसी का एग्जैक्ट शेप तो नहीं पता, लेकिन मैं रैंडमली पीसी बना रहा हूँ। डायमंड के ब्लॉक्स का पीसी का फ्लोर होगा। भाई रात हो रही है, सुबह कर देते हैं। टाइम दे ऐसे जमीन। गाइस पीसी तो बड़ा अजीब लग रहा है, पता नहीं क्यों। ऐसे कर दे रहे हैं, ऐसे रैंडम पीसी बना। और गाइस ऐसे हो गया। अब इसके अब यहाँ ब्लास्ट चाहिए लगाने के लिए। गाइस बस ये ना बोलना कि अजीब है क्योंकि मुझे पीसी बनाना नहीं आता। ऐसे ये ऐसे गाइस पीसी देखें इतना ओपी लग रहा है हमारा पीसी। अब हमने इस कंप्यूटर के अंदर एक रूम भी बनाना है। दो लेते हैं सबसे पहले। वो लैडर तो यहीं से मिल गई।
दो और भी गए से मिल गया। ऐसे ऐसे करना। यहाँ से एमराल्ड तोड़ के लेना पड़ेगा। ऐसे और अब चलते हैं। पहले इसको एमराल्ड करने दिए फिर गाइस ओपी है ना कंप्यूटर। गाइस ये मैंने इसको ऊपर से कवर कर दिया। ये देखिए अब इसको ऊपर लैडर्स लगाते हैं ऐसे। अब भाई टॉर्च ले जाते हैं। ये देखिए मैंने ये टॉर्च ले लिया। ऐसे उड़ के अंदर गए तो ये टॉर्च यहाँ लगाते हैं। ऐसे भाई तो वही हो गया। नीचे हम एक चीज कर सकते हैं गाइस, आर्मर स्टैंड लगा सकते हैं। गया गाइस आर्मर स्टैंड चेस्ट एंड चेस्ट। यहाँ 1 2 4 इनके अंदर हमारा वही वाला सामान है। अब यहाँ से अपना ये पहन लेता हूँ। यहाँ से गाइस ये एडवेंचर आप लोगों को अच्छा लग रहा है ना। कंप्यूटर के अंदर घर अब भाई ये सामान वापस रख लो। अब गाइस नीचे वाला फ्लोर बन गया। इतना सा था बस दूसरा। अब ऊपर चढ़ते हैं गाइस। बेड ले लेते ब्लू कलर का। भाई येलो बेड तो फेवरेट है आप लोगों को भी पता है, लेकिन ब्लू भी ले लेते, मसला थोड़ी नहीं। अब चेस्ट ले लेते हैं नॉर्मल वाली। ऐसे और अब ऐसे और ये टॉर्च के ऊपर एंडर चेस्ट और चेस्ट के ब्लॉक पर यहाँ पे इक्वल करना पड़ेगा। यहाँ बेस के ऊपर एंडर चेस्ट। भाई एंडर चेस्ट तो बैकअप के लिए बहुत अच्छा है, आप लोगों को भी पता है। एंडर पल्स क्या एंडर पल्स ले लूँ गाइस। ऐसे करना नहीं। इसका स्टैक सिर्फ 16 का कीमत है। ऐसे एंडर पल्स भी हो गया। अब या फर्नेस वगैरह चीज़ें रखते हैं। क्राफ्टिंग टेबल, मेल्टिंग टेबल, फर्नेस, ब्लास्ट फर्नेस, स्मोकर। और अब ये चीज़ें मैं दो लगाऊंगा। फर्नेस बस 2 लगाऊंगा। 1
दो, एक फर्नेस, 2 3 भाई चार कोल के ब्लॉक्स थे यार। ये भी ले लेते हैं और ये भी ले लेते हैं। 4 कोल के ब्लॉक्स थे भाई। अब लिखते हैं कोल, ब्लॉक ऑफ कोल 1 2 भाई कोलू लिख दिया गलती से। 3 4 अब करना है ये तो ऐसे हो गया। 2 फर्नेस ऐसे, एक ग्लास फर्नेस और एक स्मोकर और एक स्मिथिंग टेबल। यहाँ भी वो लगाना है स्मोकर। ब्लास्ट फर्नेस के अंदर भी कोल लगाते और फर्नेस के अंदर भी कोल, दूसरी फर्नेस के अंदर भी कोल। और अब क्या रह गया? ऐसे ये गाइस यहाँ पे ऑलमोस्ट इतनी अच्छी चीज़ें। अब हमने ना लेने आखिरी चीज़ गाइस। ऐसे इस वो ये गाइस, इस वॉल को हमने अब पेंटिंग से भर देना है। ओ भाई बड़ी बड़ी है, कोई तो छोटा हो जाए। ये गाइस ये तो भर दी। और अब आप लोगों को देख के अच्छा लग रहा होगा अब नीचे वाले फ्लोर में भी आप लोगों को उम्मीद है ये चीज़ें अच्छी लगी होंगी। और अब हम कहाँ से निकले? यहाँ। और आज की वीडियो एक सामान पहन लो। गाइस आज वीडियो एंड करते हैं। ये पहले कर देते हैं टाइम को सेट। वो देखिए ज़ॉम्बी हॉर्स के ऊपर स्पीयर के साथ अब जल गया, जैसे ही मैंने सुबह की। ज़ॉम्बी हॉर्स स्पीयर के साथ। ये तो मजेगा। और आज की वीडियो के टाइम चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना। ओके बाय बाय, फिर मिलेंगे अगली वीडियो।